जय सिया राम। तब दशरथ जी ने शिव जी, पार्वती जी और गणेश जी का स्मरण करके समाज सहित आनंदित होकर नगर में प्रवेश किया। हो ही शकुन बरसहि सुमन, सुर दुदुम्भी बजाई, विबुध बधू नाचहि मुदित, मंजुल मंगल गाई। शकुन हो रहे हैं, देवता दुदुम्भी बजा बजा कर फूल बरसा रहे हैं। देवताओं की स्त्रियां आनंदित होकर सुंदर मंगल गीत गा और नाच रही है। मगध सूत बंदी नटनागर, गावहि जसु तिहु लोक उजागर। जय धुनि बिमल वेद बरबानी, दस विध सुनिय सुमंगल सानी। मगध सूत भाट और चतुर नट, तीनों लोकों के उजागर, सबको प्रकाश देने वाले परम प्रकाश स्वरूप श्री रामचंद्र जी का यश गा रहे हैं। जय ध्वनि तथा वेद की निर्मल श्रेष्ठ वाणी सुंदर मंगल से सनी हुई दसों दिशाओं से सुनाई पड़ रही है। विपुल बाजने बाजन लागे, नभ सुर नगर लोग अनुरागे। बने बराती बरनी न जाई, महामुदित मन सुख न समाई। बहुत से बाजे बजने लगे, आकाश से देवताओं और नगर में लोग सब प्रेम में मग्न हैं। बराती ऐसे बने ठने हैं कि जिनका वर्णन ही नहीं हो सकता। परम आनंदित है, सुख उनके मन में सम्मान ही नहीं पाता। तब अयोध्या वासियों ने राजा को जोहार वंदना की। श्री रामचंद्र जी को देखते ही वे सुखी हो गए। सब मणियां और वस्त्र निछावर कर रहे हैं, नेत्रों में प्रेमाश्रुओं का जल भरा है और शरीर पुलकित है। पूर्वासिन तब राय जोहारे, देखत राम ही भय सुखारे। करहि निछावरि मानी गंचेरा, बारी बिलोचन पुलक शरीरा। नगर की स्त्रियां आनंदित होकर आरती कर रही है और सुंदर चारों कुमारों को देखकर हर्षित हो रही है। पालकियों के सुंदर पर्दे हटा हटा कर वे दुल्हनों को देखकर सुखी हो रही है। इस प्रकार सबको सुख देते हुए राजद्वार पर आए। माताएं आनंदित होकर बहुओं सहित कुमारों का परिछन करने लगी। करहि आरती बारहि बारा, प्रेम प्रमोद कहे तुम पारा। भूषण मणि पटना न जाती, करहि निछावर आगे भाती। वे बार बार आरती कर रही है। उस प्रेम और महान आनंद को कौन कह सकता है। अनेकों प्रकार के आभूषण, रत्न और वस्त्र तथा अनगिनत प्रकार की अन्य वस्तुओं निछावर कर रही है। बंधुओं सहित चारों पुत्रों को देखकर माताएं परमानंद मग्न हो गई और बहुओं के साथ पुत्रों को देखकर भी बहुत ही आनंदित हुई। सीता जी और श्री रामचंद्र जी छवि को बार बार देखकर वे जगत में अपने जीवन को सफल मानकर आनंदित हो रही है। ऐसा जैसे मेरा जीवन ही धन्य हो गया, और हो भी क्यों ना। सखी सिय मुख पुनि पुनि चाहि, गान करहि निज सुकृत सराहि। बरसहि सुमन चननी छन छेवा, नारहि गावहि लावहि सेवा। सखियां सीता जी के मुख को बार बार देखकर अपने पुण्यों की सराहना करती हुई गान कर रही है। देवता क्षण क्षण में फूल बरसाते, नाचते गाते तथा अपनी अपनी सेवा समर्पण करते हैं। देखी मनोहर चारियों जोरी,
सारद उपमा सकल ढंढोरी, देत न बनहि निपट लघु लागी, एक टक रही रूप अनुरागी। चारों मनोहर जोड़ियों को देखकर सरस्वती जी सारी उपमाओं को खोज डाला, पर कोई उपमा देते ही नहीं बनी, क्योंकि उन्हें सभी बिल्कुल तुच्छ जान पड़ती थी। तब हार कर वे श्री रामचंद्र जी के रूप में अनुरक्त होकर एकटक देखती ही रह गई। निगम नीति कुल रीति करे, अरघ पावड़े देत, बंधु सहित सुत परिछी सब, चली लवाई इनके। वेद की विधि और कुल की रीति करके अर्घ्य पावड़े देती हुई बहुओं समेत सब पुत्रों को परिछन करके माताएं महल से लिवा चले। स्वाभाविक ही सुंदर 4 सिंहासन थे, जो मानो कामदेव अपने हाथों से बनाए थे। उन पर माताओं ने राजकुमारियों और राजकुमारों को बैठाया और आदर के साथ उनके पवित्र चरण धोए। धूप दीप नैवेद्य वेद वेदे, पूजय पल दुल्ही मंगनी धी, 12 बार आरती करही, व्यजन 4 चामर सिर धरही। फिर वेद की विधि के अनुसार मंगलों की निधान दुल्हा और दुल्हन को धूप दीप और नैवेद्य आदि के द्वारा पूजा की। माताएं बारंबार आरती कर रही हैं और वर वधुओं को सिरों पर सुंदर पंखे तथा चंवर ढल रहे हैं। अनेकों वस्तुएं निछावर हो रही है। सभी माताएं आनंद से भरी हुई ऐसी सुशोभित हो रही हैं, मानो योगी ने परम तत्वों को प्राप्त कर लिया। सदा के रोगी ने मानो अमृत ही पा लिया। जन्म रंक जन पारस पावा, अंधहि लोचन लाभ सुहावा, मुख बदन जन सारद छाई, मानहु समर सुर जय पाई। जन्म का दरिद्र मानो पारस पत्थर ही पा गया हो, अंधे को मानो सुंदर नेत्रों का लाभ हुआ, गूंगे के मुख में मानो सरस्वती जी ही आकर विराजमान हो गई, और सुरवीर ने मानो युद्ध में विजय ही पा ली हो, ऐसी खुशी प्रकट हो रही है। इन सुखों से भी 100 करोड़ गुना बढ़कर आनंद माताएं पा रही हैं, क्योंकि रघुकुल के चंद्रमा श्री राम जी विवाह करके भाइयों सहित घर आए हैं। माताएं लोक रीति करती हैं और दुल्हा दुल्हन को सकुचाहट, दुल्हे दुल्हन भी थोड़े सकुचाते हैं। इस महान आनंद और विनोद को देखकर श्री रामचंद्र जी मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं। मन की सभी वासनाएं पूरी हुई जानकर देवता और पितरों की भली भांति पूजन किया। सबकी वंदना करके माताएं यही वरदान मांगती है कि भाइयों सहित श्री रामचंद्र जी का कल्याण हो। देवता छुपे हुए हैं, अंतरिक्ष से आशीर्वाद दे रहे हैं और माताएं आनंदित होकर आंचल भर भर कर ले रही हैं। तदंतर राजा ने बरातियों को बुलावा और उन्हें सवारियां, वस्त्र, मणि, रत्न और आभूषण दिए। आज्ञा पाकर श्री रामचंद्र जी को हृदय आयसु पाई राखिउर राम ही, मुदित गए सब निज निज धाम ही। पुर नर नारी सकल पहिराए, घर घर बाजन लगे बधाए। आज्ञा पाकर श्री रामचंद्र जी को हृदय में रखकर वे सब आनंदित होकर अपने अपने घर चले। नगर के समस्त स्त्री पुरुष को राजा ने कपड़े और गहने घर घर बधावे भेजने लगे। याचक लोग जो मांगते हैं
विशेष प्रसन्न होकर राजा उन्हें वही वही देते हैं। संपूर्ण सेवकों और बजाने वालों को राजा ने नाना प्रकार के दान और सम्मान से संतुष्ट कर दिया। दोहा। देहि असीस जोहार सब गावहि गुण गण गाथ, सब गुर भुसुर सहित गृह गवन किन्ह नाथ। सब जोहार बंदन करके आशीष देते हैं और गुण समूहों की कथा गाते हैं। तब गुरु और ब्राह्मणों सहित राजा दशरथ जी ने महल में गमन किया। वशिष्ठ जी ने जो आज्ञा दी उसे लोक और वेद की विधि के अनुसार राजा ने आदर पूर्वक किया। ब्राह्मणों की भीड़ देखकर अपना बड़ा भाग्य जानकर सब रानियां आदर के साथ उठी। पाए पखारी सकल अनुवाए, मुझे भले विद्धि भूप जवाए। आदर दान प्रेम परिपोषे, देत अशेष चले मन तो से। चरण धोकर उन्होंने सबको स्नान कराया और राजा ने भली भांति पूजन करके उन्हें भोजन कराया। आदर दान और प्रेम से पुष्ट हुए वे संतुष्ट मन से आशीर्वाद देते हुए चले। बहुविधि गदी सुत पूजा, नाथ मोहि समधन्य न दूजा। किन्हीं प्रशंसा भूपति भोरे, रानी सहित लिन्ही पग धूरी। राजा ने गाधी पुत्र विश्वामित्र जी की बहुत तरह से पूजा की और कहा, हे नाथ, मेरे समान धन्य दूसरा कोई नहीं। राजा ने उनकी बहुत ही प्रशंसा की और रानियों सहित उनकी चरण धूलि को ग्रहण किया। भीतर भवन दिन बरबासो, मन जुगावत रहन पूर निवासो। पूजे गुर पद कमल बहोरी, किन्हीं विनय और प्रीति न थोरी। उन्हें महल के भीतर ठहरने को उत्तम स्थान दिया, जिससे राजा और सब रनिवास उनका मन जोहता रहे, अर्थात जिससे राजा और महल की सारी रानियां स्वयं उनके इच्छानुसार उनके आराम की ओर दृष्टि रख सके। फिर राजा ने गुरु वशिष्ठ जी के चरण कमलों की पूजा और विनती की। उनके हृदय में कम प्रीति न थी, अर्थात बहुत ही प्रीति थी। दोहा। बंधु समेत कुमार सब, रानी सहित महिषु। पुनि पुनि बंदत गुर चरण, देते असीस मुनीशो। सियावर रामचंद्र की जय।